टोपा के खर्राटे की वजह से अड़ियल चूहा का नींद उड़ गया। अरे यार भगवान, मेरा सबर छूटा जा रहा है। कौन मेरा दुश्मन आया है? तभी अड़ियल चूहा बाहर निकला और उसके बेड को ढकेलते हुए खिड़की के पास ले गया और फिर खिड़की लगा दिया। टोपा ने इतना जोर खर्राटे लिया कि सीधा पोल से टकरा गया। तभी टोपा फिर से खर्राटे लेने लगा। लाठी चलता लाठी, हम रात कांड करबो रात कांड। तभी अड़ियल चूहा आया और उसको जी धीरे धीरे बहुत तकलीफ होती है। मुझे क्रेडिट नहीं चाहिए। तभी टोपा ने अड़ियल चूहा को बाहर कर दिया। बहुत नीचा।